अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमहुल्लाह के बारे में सुफियान सौरी, सुफियान बिन उयैना रहमहुल्लाह, फ़ुज़ैल बिन इयाज़ रहमहुल्लाह, ये जो उनके शागिर्द हैं, फरमाते हम एक दिन बैठे उनका तज़किरा कर रहे थे कि ये क्या हैं अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमहुल्लाह। किसी ने कहा मुजाहिद हैं, किसी ने कहा जाहिद हैं, किसी ने कहा मुहद्दिस है, किसी ने कहा फ़क़ीह हैं। तो ऐसे बहुत सारे पहलू जो है उनके बारे में गिनते रहे। तो कहते हैं बाद में हमारा इस बात पे इत्तेफाक हुआ, सहाबा किराम जितनी नेकियां करते हैं वो सारी नेकियां अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमहुल्लाह करते हैं। सिर्फ़ एक नेकी का फ़र्क है और वो है सोहबत की।